बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो एडिटिंग सीरीज़ में खुशामदीद। हम लोग म्यूज़िक पर फ़िलहाल काम कर चुके हैं। इससे पहले वीडियोस में हम लोग सीख चुके हैं कि वीडियोस में म्यूज़िक किस तरह ऐड किया जाता है, करंट पॉइंट पर म्यूज़िक किस तरह ऐड किया जाता है, फेड इन और फेड आउट क्या होता है, म्यूज़िक के वॉल्यूम को किस तरह कंट्रोल करते हैं और वॉइस ओवर का हल्का सा टच किस तरह देते हैं। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अपनी वीडियो में कोई भी साउंड इफ़ेक्ट कैसे ऐड कर सकते हैं। ये वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। हम लोग एक इसमें जुगाड़ लगाएंगे क्योंकि विंडोज़ मूवी मेकर हमें ऑप्शन तो नहीं देता बाकायदा साउंड इफ़ेक्ट्स लगाने को, लेकिन हम अपने तौर पर साउंड इफ़ेक्ट लगाएंगे। अलबत्ता यह है कि एक जगह तो साउंड इफ़ेक्ट लगाने का ऑप्शन ज़रूर देता है, लेकिन हम वो तरीका इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि वो मिक्सिंग के ज़ुमरे में नहीं आता। कॉपी और पेस्ट की तरह उसमें साउंड इफ़ेक्ट लगता है। वो जो सा विंडो मूवी मेकर ऑप्शन देता है वो वाला इफ़ेक्ट हमेशा एंड में लगता है या स्टार्ट में लगता है, जबकि मिड में नहीं लग सकता। हम अपने तौर पर एक जुगाड़ लगा के आज मिड पर साउंड इफ़ेक्ट लगाना सीखेंगे। ब्लाइंड टेक पाकिस्तान, ओशन ऑफ टेक्नोलॉजी। मैं अपनी एक वीडियो ओपन कर लेता हूं जिसमें मैंने साउंड इफ़ेक्ट्स लगाने हैं। Ribbon property page, ribbon tabs, tab control, home selected all page. P. Add videos and photos dialog, file name, collapsed, alt plus and blank, items, preview, local disk, E, BTP 3 of 20, items view list, 1.mp4, BTP intro.mp4, line tech pack, BTP intro.mp402, column 1 5 of 8, my movie maker window, timeline list, BTP intro.m. अब हम इसे प्ले करते हैं और जहां पर हमें इफ़ेक्ट लगाना है उस जगह हम इसे पॉज कर देंगे। टेक्नोलॉजी जो मिलाती है दुनिया के एक जाविये को। अब एक जाविये को अब मैं चाहता हूँ यहाँ पर इफ़ेक्ट आए। मैंने कुछ 3 इफ़ेक्ट्स ले लिए हैं, आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी सूटेबल इफ़ेक्ट्स ले लीजिएगा। अब यहाँ पर हम करंट म्यूज़िक का जुगाड़ लगाएंगे। मैंने पहले भी आपको बताया था हर MP3 फाइल जो सी है वो आपका म्यूज़िक कहलाएगी। आगे हम फ़ोटो एडिटिंग भी इंशाल्लाह सीखेंगे, उसमें हम यही चीज़ डिस्कस करेंगे कि फ़ोटोज़ के साथ ऑडियो अपना कोई ट्यूटोरियल है, आपका पॉडकास्ट है जो भी है, उसको किस तरह ऐड करेंगे। तो वहाँ पर भी हम म्यूज़िक को एज आ ऑडियो ही कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पर भी हम इफ़ेक्ट को भी एज आ म्यूज़िक कंसिडर कर रहे हैं क्योंकि वो भी MP3 ही फाइल है। यहाँ पर हम कमांड देंगे Alt+MC। अब यहाँ से मैं म्यूज़िक ओपन कर लेता हूँ। ये मेरे पास 1 इफ़ेक्ट की ऑडियो पड़ी हुई है, इसे मैं यहाँ पर ओपन कर लूँगा। अब मैं अपना इंट्रो दोबारा से प्ले करता हूँ। अब मैं अपने इंट्रो को प्ले करता हूँ। जो मिलाती है दुनिया के एक जाविये को दूसरे जाविये से। देखा, अब जाविये को के बाद इफ़ेक्ट आया। थोड़ा सा इसके अंदर साइलेंट इंसर्ट था जिसकी वजह से थोड़ा सा इसने डिले किया, लेकिन इफ़ेक्ट अच्छा लग रहा है, बुरा नहीं लग रहा। अब अगर इफ़ेक्ट का वॉल्यूम स्लो या अप करना है तो Alt+MV करेंगे। हम इसको थोड़ा डाउन कर देते हैं। अब वीडियो प्ले करते हैं। टेक्नोलॉजी जो मिलाती है दुनिया के एक जाविये को दूसरे जाविये से। अब हम नेक्स्ट इफ़ेक्ट लगाते हैं। अब देखते हैं, हम वहां तक वीडियो प्ले करेंगे जहां पर हमने इफ़ेक्ट लगाना है। जावियों पे खड़ी होती है लोगों के मिलाप और राब्ते की इमारत। इमारत पे हम चाह रहे हैं म्यूज़िक आए। यहाँ पर दोबारा हम Alt+MC करेंगे। अब हम म्यूज़िक चूज़ कर लेते हैं। 2 इफ़ेक्ट मैंने चूज़ कर लिया। अब मैं वीडियो शुरू से प्ले करता हूँ। टेक्नोलॉजी जो मिलाती है दुनिया के एक जाविये को दूसरे जाविये से। जिन जावियों पे खड़ी होती है लोगों के मिलाप और राब्ते की इमारत, जिसके जरिए मालूम। आपने देखा कि यहाँ पर एक इफ़ेक्ट आ गया। इसका वॉल्यूम मैं थोड़ा सा तेज़ कर देता हूँ। अब मैं इसे शुरू से प्ले करता हूँ। टेक्नोलॉजी जो मिलाती है दुनिया के एक जाविये को दूसरे जाविये से। जिन जावियों पे खड़ी होती है लोगों के मिलाप और राब्ते की इमारत, जिसके जरिए मालूमात। इसका वॉल्यूम तेज़ हो गया।
अब हम तीसरा इफ़ेक्ट ऐड करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ आ रही होगी। दोबारा वीडियो प्ले करता हूँ और जहाँ पर इफ़ेक्ट चाहिए वहाँ पॉज करूँगा और इतलात आ जाती हैं आपकी एक फिंगर टिप पर। आप देख रहे हैं ब्लाइंड टेक पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अब चैनल के बाद इफ़ेक्ट आए, दोबारा हम Alt+H+MC करेंगे। Written property and find new music online grouping. Audio micro Alt+H+M+A. Add music dialog. File name collapsed. Alt+N blank. यहाँ पर मैं 3 नंबर इफ़ेक्ट चूज़ कर लेता हूँ। Item 1 effect dot M title 30 sound 1 effect 2 3 effect dot space. My movie move. अब दोबारा हम वीडियो को प्ले करते हैं। ETP and space. टेक्नोलॉजी जो मिलाती है दुनिया के एक जाविये को दूसरे जाविये से। ETP जिन and dot जावियों MP4. पे खड़ी होती है लोगों के मिलाप और राब्ते की अमारत, जिसके जरिए मालूमात और इतलात आ जाती हैं आपकी एक फिंगर टिप पर। आप देख रहे हैं ब्लाइंड टेक पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए हमारा। Space. आपने देखा कि यहाँ पर भी इफ़ेक्ट आ चुका है। ये थी आज की छोटी सी वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।